99% लोग ये जानते नहीं होंगे दुनिया का सबसे लंबा रेल ब्रिज जिसे बनाने में 4 साल का समय लगा और उसकी लंबाई 164.8 किलोमीटर और उसके हाइट की बात करें तो ग्राउंड लेवल से 100 फीट है और ब्रिज का नाम है दनांग कुनसन ग्रैंड। फैक्ट नंबर 2, दुनिया का सबसे हाइटेड रेलवे ब्रिज जिसकी ऊंचाई है 159 मीटर फ्रॉम ग्राउंड लेवल, जो कि इंडिया के चेनाब नदी में बनाया गया है जिसका नाम है चेनाब रेलवे ब्रिज। फैक्ट नंबर 3, दुनिया का सबसे डेंजरस रेलवे ब्रिज जिसकी लोकेशन है इंडिया के मेनलैंड से होकर रामेश्वरम तक है और ये भारत का इकलौता समंदर को क्रॉस करने वाला ब्रिज है। तो दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। जय हिंद।